चलो देखते हैं कि कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही गाड़ी है। रुक जा बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास मैं पास कर दूंगी। लेकिन तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा, तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और 5 सच्चे मित्र को यह वीडियो शेयर करना होगा और जाते जाते बेटा कमेंट में